أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما يقينا الله تعالى مؤمنوں سے راضی ہو گیا جبکہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخت کے نیچے بیعت کر رہے تھے. ان کے دلوں میں جو کچھ ہے اسے اس نے معلوم کر لیا, تو ان پر سکینت نازل کی اور انہیں فتح قریب عطا فرمائی, اور بہت ساری غنیمتیں جنہیں وہ حاصل کریں گے, اور اللہ تعالی غالب ہے, حکمت والا ہے. سورۃ الفتح کی 18 اور 19 نمبر کی آیتوں کا ترجمہ کیا گیا. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا کہ اللہ اہل ایمان سے راضی ہو گیا جبکہ وہ درخت کے نیچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کر رہے تھے. یہ جو بیعت ہے اسے بیعت رضوا کہتے ہیں, اس لیے کہ اس بیعت میں شرکت کرنے والے لوگوں کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے اپنی رضا مندی کا, رضا کا اظہار فرمایا. تو یہ خوشنودی رب اور رب کی رضا کی بیعت تھی جو کی گئی. یہ کون سی بیعت ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کے لیے تشریف لے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو راستے میں روک دیا گیا. حدیبیہ کے مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑاؤ ڈالا اور یہاں سے آپسی گفتگو کا سلسلہ چلا. بیچ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو قریش کی طرف بھیجا کہ وہ ان سے بات کرے اور ان کو یہ بتلانے کی کوشش کریں کہ کوئی اور مقصد ہمارے آنے کا نہیں ہے, ہمارے آنے کا مقصد صرف اور صرف عمرہ کرنا ہے, تو وہ رکاوٹ پیدا نہ کرے. سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ گئے, گفتگو کی. قریش کے لوگوں نے کہا کہ ہم آپس میں مشورہ کر لیں گے پھر آپ کو بتلائیں گے, تو ذرا آپ انتظار کریں. تو اس لیے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے آنے میں, واپس آنے میں تاخیر ہوئی. ادھر یہ بات مشہور ہو گئی, مشہور کر دی گئی کہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا گیا. تو جب یہ خبر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایمان سے بیعت کی. کس بات کی؟ کہ اب ہم اس وقت تک واپس نہیں جائیں گے جب تک کہ عثمان کے خون کا بدلہ نہیں لے لیں گے. مسلمانوں کی تعداد 1400 تھی, اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ لڑنے کے لیے نکلنے والے لوگ نہیں تھے, اس وقت اپنے وطن سے دور تھے اور ہتھیار وغیرہ بھی سارے ساتھ میں نہیں تھے, تو ایک نازک موقع تھا ان کے لیے, اور یہ فیصلہ آسان نہیں تھا کہ لڑیں گے اور جب تک قصاص نہیں لے لیں گے اس وقت تک ہم یہاں سے ٹلیں گے نہیں. لیکن اس نازک موقع اور گھڑی پر بھی اہل ایمان نے اپنے ایمان کا ثبوت دیا اور کہا کہ ہاں ہم اس کی بیعت کرتے ہیں, کہ
जब तक जान है उस वक्त तक लड़ेंगे, और क़िसास जब तक नहीं ले लेंगे उस वक्त तक यहाँ से नहीं टलेंगे। तो ये बयात है, इसको बयात रिजवा कहते हैं। अल्लाह ताला ने उन सारे लोगों से अपनी रजामंदी का इजहार किया जिन्होंने इस बयात में शिरकत की थी। उलमा ये कहते हैं कि अल्लाह की रजामंदी और जन्नत में दाखिला ये दोनों लाजिम व लजूम है, यानी रजामंदी जिसको मिल गई उसको जन्नत मिल गई। ऐसा हो ही नहीं सकता कि रजामंदी की बात हो फिर जन्नत नहीं मिले। रजामंदी अल्लाह ताला की ये जन्नत की नेमतों में से है, आला तरीन नेमतों में से। अल्लाह ने जन्नत की नेमतों का जिक्र किया और फिर कहा रिज़वान मिनल्लाह अकबर, अल्लाह की खुशनुदी इन सारी चीज़ों से बढ़कर है और ऊपर की चीज़ है। तो ये रजामंदी और खुशी इनको मिल गई। सही मुस्लिम में सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत आई है कि उन्होंने कहा कि बयात करने वाले जो लोग थे उनकी तादाद 1400 थी, 1400। तो 1400 ये अफराद थे जिन्होंने बयात की और अल्लाह ने इनके सिलसिले में रजामंदी का ऐलान कर दिया। रजामंदी का ऐलान कर दिया मतलब इनके जन्नती होने का ऐलान कर दिया। तो जिनसे अल्लाह राजी हो जाए और जिनसे रजामंदी का ऐलान कर दे अल्लाह ताला, फिर उनके सिलसिले में दूसरा कौन सा सवाल हो सकता है। लेकिन ये बदकिस्मती रही उम्मत की के एक ग्रोह ऐसा पैदा हो गया इस उम्मत में कि जिसने कहा कि नहीं ये तो सब ढोंग था और मुनाफिकाना तौर पर इन्होंने ईमान अपनाया था। जैसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत हुए इन्होंने काया पलट कर ली, ईमान से फिर गए, और यूं कहना चाहिए कि मुनाफ़त का चोला इन्होंने उतार फेंका। नऊद बिल्ला तुम्मा नऊद बिल्ला। तो अल्लाह ताला ने यहाँ जवाब दे दिया का फअलीम मा फी कुलूबिहिम, ये जो रजामंदी की बात है ना ये ज़ाहिरी दिखलावे की बुनियाद पर नहीं है कि दिखला रहे हैं कि देखो हम तुम्हारे साथ हैं और इनका दिल साथ नहीं है, ऐसा मसला नहीं है। का फअलीम मा फी कुलूबिहिम, जो कुछ इनके दिलों में है अल्लाह ने उसे जान लिया है। तो ये जो रजामंदी की बात है ये दिल की बुनियाद पर है, ये दिल में जो कुछ है ना उसकी बुनियाद पर है। तो दिल में क्या चीज़ रहे कि रहे तो अल्लाह ताला की रजामंदी मिलेगी, मुनाफ़त रहे तो कुफ्र छुपाए रखे आदमी तो अल्लाह की रजामंदी मिलेगी, जाहिर सी बात है कि वो ईमान है। तो अल्लाह ने गवाही दे दी कि ये वाकई तौर पर अहले ईमान है, इसलिए अल्लाह ने इनको अपनी रजामंदी से सरफराज फरमाया है। रजामंदी से कहा فأنزل السكينة عليهم, तो अल्लाह ने इन पर सुकून सकीनत नाजिल की, सुकून नाजिल किया, इत्मीनान नाजिल किया। तो ये घड़ी नाजुक थी, कई एक मौके आए कि जहाँ जोश और हैजान पैदा हो जाए लेकिन ये कंट्रोल में रहे और कुछ ऐसा वैसा काम इन्होंने नहीं किया कि जिससे इंतशार पैदा हो। तो ये किसकी तरफ से था, किसका इंतज़ाम, कि हमने ये किया, हमने इनके दिलों को थामे रखा और मजबूत किए रखा। और कहो अतबहुम फतहन करीबा, तो ये तो इनको रजामंदी अल्लाह की मिली जो बड़ी चीज़ है और उससे बड़ी चीज़ का तसव्वुर नहीं कर सकते, लेकिन साथ में अल्लाह ने इनको करीबी फतह से भी नवाजा, करीबी फतह अता की। तो ये कौन सी फतह है, तो फतेह मक्का तो है ही लेकिन उससे पहले खैबर की फतह और खैबर के करीब जो यहूदी बस्तियाँ थी उनकी फतह। और इन फतहों की बुनियाद पर आगे अल्लाह ने फरमाया मगानिम कथीरा यअखुदूनहा, और बहुत सारी गनीमतें भी जिनको ये हासिल करेंगे। तो अल्लाह ने इनको आखिरत तो दे ही दी, अल्लाह ने दुनिया भी दिया। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौट आए, ज़िलक़ादा का महीना था, आए लौट हुदैबिया से, कहते हैं कि अभी पूरा मुहर्रम गुजरा भी नहीं था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर की तरफ कूच करने का ऐलान फरमाया और तशरीफ ले गए। बात ये थी कि जो लोग यहाँ थे ना वही लोग जाएंगे, तो गए, कुछ झड़पें हुई मामूली किस्म की और फिर खैबर की सरसब्ज व शादाब सरजमीन मुसलमानों के कदमों में आ गई। तो अब ये जो फतह है ना ये कैसी फतह है, तो सहाबा कहते हैं कि
हमने यहाँ सोना और चांदी, दीनार और दिरहम फतेह में वाले गनीमत के तौर पर हासिल नहीं किया, हमको क्या मिले? तो ऊंट, गाय, बकरियां, खेतियां, खजूरें वगैरह मिली। तो अब इस फतेह की और इस फतेह की बुनियाद पर मिलने वाली जो गनीमतें जिनका वादा अल्लाह ने यहाँ किया है, उनकी अहमियत क्या है? तो सैयदना इब्न उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मा शबिअना हत्ता फतहना खैबर, कि पेट भरकर खाना हमको खैबर की फतेह के बाद नसीब हुआ। बात तो सैयद आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा का भी यही कहना है कि जब अल्लाह तआला ने खैबर फतेह करवा दी तो हम कहने लगे अलआना नशबउ या नअकुलु मिन अत्तमर, अब हम ठीक से पेट भरकर खजूर खा सकेंगे। और क्या है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआखात यानी भाईचारगी करवाई थी हिजरत के बाद, एक महाजिर को दूसरे अनसार का भाई बना दिया था ताकि दो एक दूसरे का तआवुन करेंगे वो। तो अनसार ने खेत वगैरह दे दिया था अपने महाजिर भाई को। खैबर की फतह के बाद महाजरीन ने अनसारियों को लौटा दी खेतियाँ, ताकि अब हमको ज़रूरत नहीं है। तो ये जो मिला है ना माल गनीमत, गनीमतों का ढेर, ये किसके बदले? तो बग़ैर कुर्बानियों के और बग़ैर सब्र के कुछ भी नहीं मिलता है। अल्लाह का वादा है अहले ईमान से है, लेकिन ये वादा पाने के लिए उससे पहले कुछ रास्तों से गुजरना पड़ता है जो रास्ते बज़ाहिर मुश्किल होते हैं, कुर्बानियों से पुर होते हैं। तो कुर्बानियाँ दीजिए और फिर इनाम पाइए। बग़ैर कुर्बानी के हम सोचेंगे कि बस नस्बतों की बुनियाद पर और नामों की बुनियाद पर कुछ मिल जाए, तो ये मिलने वाला नहीं है। खुलासा क्या है? तो खुलासा ये है कि इस बयात में जितने लोग शरीक थे सब के सब अल्लाह के पसंदीदा लोग थे, अल्लाह ने उनको रदा का सर्टिफिकेट अता कर दिया है। इनके सिलसिले में बदगुमानी, ये अल्लाह के सिलसिले में बदगुमानी है, इनके सिलसिले में बदगुमानी, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में बदगुमानी है, और इनके सिलसिले में बदगुमानी, ये दीन के सिलसिले में बदगुमानी है। और दूसरी और मोटी बात यह है कि जब अल्लाह के लिए कोशिश मेहनत करेंगे, कुर्बानी देंगे, तो आखिरत भी मिलेगी और दुनिया से भी नवाजे जाएंगे। और इसके बरक्स तो उधर से गए और इधर से भी महरूम कर दिए जाएंगे, ऐन मुमकिन है। अल्लाह से दुआ की बातों को समझने इस काम लेने की तौफीक मत फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।